नमस्कार, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, अपनी ज़िंदगी का खूब आनंद ले रहे होंगे। हमेशा खुश रहा करें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें और खुशियाँ बाँटते रहें। आज हम एक ऐसी कॉमन सी समस्या है, जो 90% लोगों को होगी, उसके बारे में बात करेंगे। खर्राटे क्यों आते हैं? क्या कारण है उनका? इस पर आज हमने बात करनी है कि किन चीज़ों को अपनाकर हम इनसे बच सकते हैं। एक तो पहले बात करें खर्राटे क्यों आते हैं, दूसरा कौन-कौन से आसन, फिर कौन से प्राणायाम और कौन-सी मुद्रा का अभ्यास करने से हम खर्राटों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। खर्राटे आना एक सामान्य सी समस्या लगती है, पर योग कहता है कि प्राण वायु के असंतुलन से और श्वसन मार्ग में बाधाओं के आने से खर्राटे आती हैं। गलत खान-पान से, गलत सोने से खर्राटों की समस्या आ जाती है। यदि बहुत तेज़ खर्राटे आते हों या नींद में बाधा पड़ती हो या सोते-सोते आपका श्वास रुक जाता हो, तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें। इन उपायों के साथ-साथ अपने डॉक्टर की सलाह भी ज़रूर लें, ताकि ज़िंदगी सही तरीके से चलती। हमारा जो श्वास मार्ग है, संकरा हो जाता है और जब हम सो रहे होते हैं, तो एक अलग प्रकार की आवाज़ सी निकलने लगती है, जिसे खर्राटे कहते हैं। कहता है, प्राण वायु के असंतुलन से खर्राटे आते हैं। अब हम बात करते हैं किन-किन योगासनों के करने से हम खर्राटों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। एक तो है भुजंगासन, ये श्वसन मार्ग को खोलता है। भुजंगासन सोने से पहले करें इसको, 5 सेट कर लिया करें इसके, 5 श्वास 5 सेट। भुजंगासन, आपकी छाती खुलेगी, आपका गला खुलेगा, आपका नाक खुलेगा। इसको ज़रूर करें, सोने से पहले नियम बना लें, अगर खर्राटों की समस्या से बचना चाहते हो। सेतु बंद आसन का अभ्यास करने से सोने से पहले खर्राटों की समस्या से हम छुटकारा पा सकते हैं। इसको भी 5 श्वासों में 5 बार अपनी पूरी बॉडी को ऊपर उठाएँ। एक तो ये अपना जितना भी है ये गले का क्षेत्र, इसको खोलता है ये। पूरी तरह इसको संगठित कर देता है, ये संकुचित हो जाता है, उसको खोलता है। अब जब खुला मार्ग होगा, तो खर्राटों की आवाज़ नहीं आएगी। सेतुबंद का आसन का अभ्यास करने से 5 से लेकर 7 सेट कर लें। 5 यानी 5 श्वास ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे। तो आप अपने खर्राटों की समस्या से छुटकारा पा सकते हो, सोने से पहले सेतुबंद आसन का अभ्यास करें। अब हम बात करते हैं कि कौन से प्राणायाम उपयोगी हैं इसके लिए खर्राटों की समस्या से। सबसे पहला तो है अनुलोम-विलोम, अपनी नाड़ी शोधन, अपनी नाड़ियों का शोधन करें, रुके हुए नाक को खोलें। आप अपनी खर्राटों की समस्या से छुटकारा पा सकते हो। करना कैसे है इसको? इस प्रकार अपने हाथ की पोजीशन ये बना लें, राइट को दबा लें नाक को और लेफ्ट से श्वास लें। इसे 2 से लेकर 3 मिनट करें, सोने से पहले। आपकी भ्रामरी प्राणायाम खर्राटों की समस्या को दूर करता है, जड़ से खत्म कर देता है। कहते हैं भ्रामरी प्राणायाम, ये कहते हैं ना, ईएनटी है, आँख ना सॉरी ना कान, नाक और गले को, तीनों को हील करता है ये भ्रामरी प्राणायाम। आपने करना क्या है, अपने अंगूठे से अपने दोनों नासिकाओं को बंद कर लें, हमिंग करें, हमिंग, भ्रमरी की आवाज निकालें।
5 से लेकर 7 बार करने से आपकी खराटे की समस्या का समाधान होगा भ्रामरी प्राणायाम से। गले के रोगों के लिए, खराटों के लिए उज्जयी प्राणायाम सर्वश्रेष्ठ माना गया है। थायराइड, ये जो गले की जितने भी गले में प्रॉब्लम आती है वो, नाक में प्रॉब्लम होती है वो, उज्जयी प्राणायाम करना कैसे होता है, इसका ऐसे सीधे बैठ जाओ, ऐसे जीभ को तालू से लगाएं, फिर अपने श्वास को अंदर खेलना है और गले से आवाज निकालनी। प्राणायाम कंठ को, गले को सशक्त करता है। खराटे धीरे धीरे आने बंद हो जाएंगे। बात करते हैं किन किन मुद्राओं का अभ्यास करने से हम खराटों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहली मुद्रा है शून्य मुद्रा। इसको आपने इस प्रकार करना है, अपनी मिडल फिंगर को आपने अंगूठे से दबाना है, इस प्रकार बैठ जाना है, लंबे गहरे श्वास लेना है। इसको सोने से पहले करें, 2 से लेकर 3 मिनट। किसी मंत्र का जाप कर लो, ओम का जाप कर लो, अपने गुरु मंत्र का जाप कर लो, जो भी किसी ने आपको मंत्र बताया है उसका जाप करना शुरू कर दें। तो ये कहते हैं ना, ये ENT, ईयर, नोज, थ्रोट, तीनों की डॉक्टर है ये शून्य मुद्रा। इसका अभ्यास करने से आप खराटों की समस्या से छुटकारा पा सकते हो अगर सोने से पहले करते हो इसे। प्राण मुद्रा का अभ्यास सोने से पहले अगर किया जाए तो खराटों की समस्या से हम छुटकारा पा सकते हैं। करना कैसे होता है, ये कहते हैं ना, प्राण वायु को संतुलित करती है, पूरे शरीर के अंदर घुमाती है प्राण वायु को। श्वसन जो हमारा तंत्र है उसको स्ट्रॉन्ग करती है, गले को स्ट्रॉन्ग करती है, नाक को स्ट्रॉन्ग करती है, कानों को स्ट्रॉन्ग करती है, और तो और 200 प्रकार की बीमारियों को शरीर से बाहर निकालती है प्राण मुद्रा। इस प्रकार लास्ट वाली 2 उंगलियां अंगूठे से टच करनी है और पहली 2 उंगलियां सीधी रहेंगी, इस प्रकार बैठ जाना है। लंबे गहरे श्वास लेने शुरू कर देंगे। बस सोने से पहले 2 से लेकर 3 मिनट तक कर लो। अगर हम अपने सोने के तरीके को, अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा सा बदल लें, एक तो सीधे मत सोएं, सीधे खाना सोने से 2 या ढाई घंटे पहले खा लें, भारी भोजन रात को नहीं लेना, शराब का सेवन नहीं करना। खराटे आएंगे, आएंगी आएंगे, फिर नहीं रोक सकता। अगर आप कोई नशा करते हो या कोई शराब वगैरह रात को पीती हो। एक बाईं करवट लेकर अपने लेफ्ट हैंड को नीचे, लेफ्ट बाजू को नीचे, और राइट आपके ऊपर होनी चाहिए। इस करवट लेकर सोए, बाईं करवट लेकर सोनी है, दाईं नहीं, बाईं करवट लेकर। ये खराटों की समस्या को खत्म करती है बाईं करवट सोना। बाईं करवट अगर हम सोते हैं ना, खराटों की समस्या के साथ साथ और भी प्रॉब्लम दूर होती हैं। आप करके देखना, इसको एक्सपेरिमेंट करना, जिनको खराटे आते हैं, और मुझे बताना, कमेंट करना, मुझे बताना कि मुझे फायदा हुआ या नहीं हुआ। लोग बता देंगे आपके आसपास वाले कि अब तो आप खराटी नहीं मारते। जब हम बाईं करवट लेना सोना शुरू कर देते हैं तो खराटे हमारे बंद, जिंदगी एकदम बदल जाएगी। करके देखना। तेज खराटे आते हो, नींद डिस्टर्ब होती हो, या आपका श्वास रुक जाता हो, तो अपने डॉक्टर की सलाह लें, जरूर लें। इन चीजों को भी करते रहें। कोई मेडिसिन अगर आपको वो रिकमेंड करते हैं वो भी लेते रहें, और इन्हीं चीजों को करने से आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हो। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नमस्कार, धन्यवाद मेरे साथ जुड़